दोस्तों, हनीटस हर्बल सिरप का उपयोग सर्दी, खांसी, जुकाम, गले में खराश, सूखी खांसी और गीली खांसी को ठीक करने के लिए हनीटस हर्बल सिरप को लिया जाता है। टॉन्सिलाइटिस में भी हनीटस हर्बल सिरप को ले सकते हैं। कभी कभी सर्दी जुकाम होने पर गले में कांटे जैसे गड़ते हैं, उसमें भी हनीटस हर्बल सिरप को लिया जा सकता है। दोस्तों, हनीटस हर्बल सिरप के कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। 5 साल से ऊपर के बच्चों को हनीटस हर्बल सिरप दिन में 3 से 4 बार 5 ml दिया जा सकता है। 13 साल से ऊपर के बच्चों को हनीटस हर्बल सिरप 10 ml दिन में 3 से 4 बार दिया जा सकता है। दोस्तों, दवाओं के बारे में और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।